अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ फ्रेंड्स खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको खुश और बात रखे। बहुत ही इंटरेस्टिंग एंड डिफरेंट सी वीडियोज़ एंड आइडियाज़ को लेकर आ रही हूँ फ्रेंड्स। मैं अपने व्यूअर्स के लिए जिसे आप लोग देख रही हैं एंड एंजॉय कर रही हैं। मैं अपने व्यूअर्स की पसंद के मुताबिक से इन आइडियाज़ को लेकर आती हूँ जिसे आप लोग देखती हैं एंड एंजॉय करती हैं। आई होप आपको भी अच्छी लग रही हैं एंड आप इसमें से भी फुल से टॉप डिज़ाइंस को कैरी कर रही हैं। पम्स थाई हिल शूज़ हैं, बहुत ही खूबसूरत से एंड डिफरेंट से स्टाइलिश आइडियाज़ को लेके आ रही हूँ अपने व्यूअर्स के लिए। आई होप आपको भी अच्छी लग रही हैं। आप मेरे डिफरेंट इन आइडियाज़ को देखा करें लास्ट तक एंड एंजॉय करें। आई होप आपको भी अच्छी लग रही हैं डिफरेंट इन आइडियाज़ को एंड एंजॉय कर रही हैं टॉप डिज़ाइंस को। पम्स हाई हिल शूज़ हैं। फ्रेंड्स मेरे डिफरेंट से प्रीटी से कलेक्शंस को आइडियाज़ को देखें लास्ट तक एंड एंजॉय करें। बहुत ही लेटेस्ट इन आइडियाज़ को देखते हैं, आप एंजॉय करते हैं, कैरी करती हैं। मैं अपने व्यूअर्स की पसंद के मुताबिक से इन आइडियाज़ को लेकर आती हूँ। आई होप आपको भी अच्छी लग रहे होंगे। बहुत ही सेम सीन आइडियाज़ को आप लोग कैरी कर रही हैं। इस तरह से पम्प्स हाई हिल शूज़ को देख रही हैं, बहुत ही हसीन से एंड एंजॉय करती हैं मेरी डिफरेंट से कलेक्शंस को फ्रेंड्स। कोई आइडिया स्किप मत कीजिएगा। एंड मेरे बहुत ही सेम वीडियोज़ एंड आइडियाज़ को देखिएगा लास्ट तक एंड एंजॉय करिएगा। पार्टी वेयर्स के लिए चाहें तो आप लोग इस तरह से हाई हील्स पम्प शूज़ ट्राई करें। आउटफिट्स के लिए आइडियाज़ के लिए पार्टी वेयर्स के लिए लें फ्रेंड्स। आप पे डिपेंड करता है आप लोग में किस तरह से इन आइडियाज़ को देख सकती हैं एंड एंजॉय करते हैं मेरे डिफरेंट कलेक्शंस को। गाइस मैं अपने व्यूअर्स को पसंद के मुताबिक से आइडियाज़ को लेकर आती रहूँगी। आप लोग जरूर देखिएगा, एंजॉय कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोज़ में। अल्लाह हाफिज़।